की तारीफ हो, तालियां दीजिए। तो बड़े अजीब मौजूद करता है, हम जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। जी मेरी बहन, कितने साल से आपको सांस का प्रॉब्लम था? 15 साल से। 15 साल से इस बहन को सांस का प्रॉब्लम था। बहुत सी मेडिसिन खाई, आराम नहीं मिला। अभी आपने सिस्टर जी से दुआ करवाई तो क्या हुआ? आराम आ गया। हालेलुया! दाऊद की तारीफ हो जो जी हर बड़े मौजूद करता है। हम जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। जी बहन सलामत रहे, खुदा आपके साथ हो। आमीन। दाऊद की तारीफ हो जो जी पर बड़े मौजूद करते हैं। जी भाई जी आप बताइए अपना खुदा दे दे। मेरे बाजू बहुत 3 महीने हो गए 4 ਤਾਂ नहीं सी मुड़ता, किसी पासे नहीं सी जाता। मैं बहुत मेडिकल दवाइयां टीके लवाए आ। आज भी मैं बहुत सतिया आया सा कि दवाइयां मेरे बहुत चुआ है। अज जो मैं दवा च बैठा मेरा बाजू नहीं दिखा। दाऊद की तारीफ हो। 3 माह से इस भाई का बाजू ऊपर नहीं जाता था और मूव नहीं होता था आगे पीछे को। तो बता रहे हैं मैं बहुत परेशान था। अभी सिस्टर जी से दुआ करवाई तो मेरा बाजू बिल्कुल अच्छा। हालेलुया! प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा की तारीफ हो, खुदा के साथ हो। आमीन आमीन। खुदा बरकत।